हेलो दोस्तों, नमस्कार। रवि फूड सैलून में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सब देख रहे हैं, टेबल पर तीन ये नल्ली पैकेट वाला नल्ली रखा हुआ है। 3A है, 3A है, 3A है। हमारे बीच 3 चैलेंजर भी हैं जो सबसे पहले खाएंगे उसे 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। और हम अभी टाइमर चालू करेंगे तो ये तीनों बच्चे आपस में मतलब कि बारी बारी से नहीं, एक ही साथ में तीनों खाना स्टार्ट कर देंगे। जो पहले खा लेगा उसे 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। हम टाइमर चालू कर रहे हैं। आप सब लोगों हम बताएंगे कि आप सब लोग तीनों लोग पन्नी खोल खाना स्टार्ट कर दीजिएगा। हम टाइमर चालू कर रहे हैं, आप सब लोग स्टार्ट हो जाइएगा। हम बोलेंगे, आप सब बोलेंगे तो आप खाना शुरू कर दीजिए। 3 सेकंड हो गए, सभी लोग पन्नी खोल रहे हैं। 9 सेकंड हो गए हैं, 10 सेकंड हो रहे हैं। आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। खाते रहिए। 16 सेकंड हो गया है। 19 सेकंड हो गया। जो पहले भी खा लेगा वो उसे 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। 2 इनका है, एक लोग सब अपने लिए हाथ में। 30 सेकंड हो गए हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन खा जाए। एक लोग बीच वाले तो 2-3 नाश्ते में डाल रहे हैं। खाते रहिए। 50 सेकंड हो गए हैं। 50 सेकंड हो गए हैं। एक लोग में खत्म होने वाला है। 2 लोग आधा लेकर खड़े हुए। 1 मिनट 4 सेकंड हो गए हैं। एकदम जैसे मशीन की तरह भर रहे हैं। खाते रहिए। जो पहले खा लेगा उसे 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। एक लोगों का एक खत्म हो गया, दूसरा स्टार्ट कर रहे हैं। दूसरा स्टार्ट करा दीजिए। लगता है बीच वाला जीतेगा। इसमें कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। जो पहले खा लेगा कोई बात नहीं है, जो आराम से खाते रहिएगा लोग। खाते रहिए। 1 मिनट 53 सेकंड हो गए हैं। 25 सेकंड हो गए हैं। 2 खा रहे हैं, भर रहे हैं। लास्ट वाली लापरवाही कर रहे हैं खाने में। खाते रहिए, खोलिए, खाते रहिए। फाड़ दीजिए पन्नी, जैसे मन रहे वैसे फाड़ दीजिए। खाते रहिए। 2 खा चुके हैं। एक 3 लोगों का बचा हुआ है। एक 2 मिनट 24 सेकंड हो गए हैं। 3 लोग जीते हुए हैं। खतरा ही है। हंसी नहीं, जो जीते उसे 200 रुपये का इनाम दिया जाएगा। खाते रहिए। चले भैया जी, 2 पैकेट खत्म करती हूँ। तीसरा लगता है खा लेंगे थोड़ी देर में। तो बीच वाले जीतेंगे, लोग लापरवाही कर रहे हैं खाने में। लास्ट तक कहा नहीं जा सकता। अगर तेज खाना शुरू कर देंगे तो ये लोग भी जीत सकते हैं। जमीन जो खा रहे हैं इन्हें लगता है बीच वाला ही जीतेगा। हमारी प्यारी गई जनता बाहर से देख रही है, बच्चे लोग जीत जा रहे हैं। खाते रहिए। खाने के बाद ये लास्ट तक मुझे खोल कर दिखाना पड़ेगा कि आप लोग खा लिए हैं। 3 मिनट 30 सेकंड हो गए हैं। लास्ट बचा हुआ है। खाते रहिए। देख लीजिए, ये भी जीत सकते हैं, लेकिन अगर ट्राई करें तो लोग अभी खा रहे हैं, बहुत प्लीज खा रहे हैं। खाते रहिए। स्पीड बढ़ा रहिए। खाते रहिए। खाते रहिए।
सामने खाइए भैया, खाना खाना है बताइए, सामने खाइए। 4 मिनट 12 सेकंड हो गए हैं। बीच वाले भैया जीत रही है, लोग अब नहीं जीत पाएंगे। आराम से खाइए, कोई दिक्कत नहीं, आराम से खाइए, खाते रहिए। अब अपना अपना खत्म कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हार जाएगा हार जाएगा। 4 मिनट 35 सेकंड हो गया, 36 सेकंड। दो सिर्फ इनका 2 और बचा है, बस 2 और बचा है, ये 2 और बचा है। खाते रहिए भैया, खाते रहिए, खाते रहिए। बस बस आपको मुंह खोल कर दिखाना पड़ेगा, मुंह खोल कर भी दिखाना पड़ेगा। मुंह खोल कर दिखाइए, जो खत्म हो जाएगा मुंह खोल कर दिखाइए, मुंह खोल कर दिखाइए, हम बंद कर देंगे। 5 मिनट 8 सेकंड में भाई बड़े भाई बड़े भाई जी के लिए सब निकाली दिया दीजिएगा। देख रहे थे ये बीच वाले हैं, ये 5 मिनट 8 सेकंड में नल्ली का मार्च चैलेंज जो था वो जीत चुके हैं। हम इनको 200 रुपए का इनाम दे रहे हैं। देखिए भैया, आप 200 रुपए जीत चुके हैं, आप 200 रुपए पकड़ लीजिए। 200 रुपए है ना? ठीक ठीक। तो आपको जीत कर कैसा लग रहा है? हमको बहुत अच्छा है। तो दर्शकों को हमारे क्या कहना चाहेंगे आज? आप लोग चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। ठीक है, धन्यवाद आपको।